उबासी व जमाई एक सामान्य शारीरिक क्रिया है। हर किसी को आती है उबासी। उसके अपने कारण हैं, लेकिन कई लोग उबासी आने पर होठों के आगे चुटकी बजाते हैं। संभव है इसकी जानकारी आपको भी हो, आप भी चुटकी बजाते हो, मगर ये चुटकी क्यों बजाई जाती है, उसका ठीक कारण क्या है, यह ठीक से नहीं पता। जाहिर तौर पर उबासी ऊब, थकावट या नीरसता अनुभव होने का संकेत है। हो सकता है ऊब मिटाने के लिए चुटकी ली जाती हो। संभव है ऐसा इसलिए भी किया जाता हो कि उबासी के दौरान मुंह खुला रहने के दौरान कोई मक्खी मच्छर श्वास के साथ भीतर न प्रवेश कर जाए। बहरहाल, उबासी के दौरान चुटकी लेने का एक प्रसंग रामायण में आता है। जरा उस पर बात कर लेते हैं। वस्तुतः भक्त हनुमान द्वारा भगवान राम की निरंतर सेवा से सीता जी, भरत, लक्ष्मण आदि ईर्ष्या करने लगे थे। भगवान राम के राज्याभिषेक के बाद सब कुछ आनंद से चल रहा था। हनुमान जी भी अयोध्या में ही रहकर भगवान राम की सेवा करते थे। हर वक्त, यहाँ तक कि शयन कक्ष में भी हनुमान सेवा में उपस्थित रहते थे। ईर्ष्यावश सीता जी, भरत व लक्ष्मण ने एक योजना बनाई ताकि हनुमान को सेवा से दूर रखा जा सके। राम दरबार में भरत ने राम की ओर से एक आदेश सुनाया। इसके तहत उन्होंने शयन कक्ष में सिर्फ सीता जी के, दरबार में भरत जी के और भोजन व भ्रमण के दौरान लक्ष्मण जी के सेवा के अधिकार निर्धारित किए। हालांकि भगवान राम ने हनुमान के लिए सेवा को कुछ न छोड़ने पर संशय किया था, मगर सब टाल गए। अपने लिए सेवा का अवसर न बचने पर हनुमान दुखी होकर रोने लगे। अपनी सेवा में हनुमान जी को न पाकर श्री राम का भी मन नहीं लगा। तब उन्होंने हनुमान का पता कराया और उनको बुलावा भेजा। हनुमान के दुख का कारण जानकर भगवान राम ने उनसे सेवा का कोई मौका मांगने को कहा। चतुर हनुमान ने भगवान राम को उबासी आने पर चुटकी बजाने की सेवा मांगी। भगवान राम ने स्वीकृति दे दी। हनुमान से ईर्ष्या करने वाली मंडली को यह बहुत ही सामान्य सी सेवा लगी, सो उन्होंने ऐतराज नहीं किया। लेकिन इस सेवा के बहाने हनुमान हर पल भगवान राम के साथ रहने लगे। पता नहीं कब उबासी आ जाए और उन्हें चुटकी बजानी पड़े। एक दिन रात में सीता जी ने हनुमान को शयन कक्ष से बाहर भेज दिया। भगवान राम ने उबासी ली और उनका मुंह खुला का खुला रह गया। यह स्थिति देखकर सभी घबरा गए। किसी को कुछ समझ नहीं आया कि क्या किया जाए। इस पर हनुमान को बुलवाया गया। उनके चुटकी बजाते ही भगवान राम सामान्य हो गए। है ना दिलचस्प प्रसंग। खैर, उबासी आती क्यों है, इस पर विदुषी निशी खंडेलवाल ने एक विस्तृत आलेख लिखा है। आइए उसके कुछ अंश जान लेते हैं। जानकारी यह है कि हम ही नहीं बल्कि गर्भस्थ शिशु भी उबासी लेता है। अल्ट्रासाउंड निरीक्षण के दौरान 20 सप्ताह के शिशुओं की गर्भ में उबासियां रिकॉर्ड की गई हैं। इससे तो ऐसा लगता है कि उबासी का आना हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है और इस पर नियंत्रण कर पाना संभव नहीं है। रात को सोने से पहले, सुबह उठने के बाद, किसी काम को लगातार करते रहने से, बहुत ज्यादा थकान महसूस होने आदि परिस्थितियों में सभी के उबासी लेने के अनुभव हैं। उबासी क्यों आती है, इसका पता लगाने और किसी निष्कर्ष पर पहुंचने के लिए बहुत से अध्ययन किए गए हैं। सन 1986 में कॉलेज के कुछ छात्रों पर किए गए प्रयोगों में यह पाया गया
कि उस समय उबासी ज्यादा आती है जब छात्रों को बोरियत महसूस होती है। ऐसा माना जाता है कि थके होने पर उबासी ज्यादा आती है। यह देखा जाता है कि अक्सर उबासी नींद आने की स्थिति में आती है। सबसे ज्यादा उबासी सोने से पहले और सोकर उठने के समय आती है, क्योंकि इस समय सक्रियता का स्तर बहुत कम होता है। परंतु बाद में कुछ प्रयोगों से यह पता चला कि सतर्कता का स्तर अक्सर उबासी के बाद नहीं, उससे पहले बढ़ जाता है और सतर्कता के अन्य संभावित कारण भी पाए गए। तो यह परिकल्पना भी बहुत सटीक साबित नहीं हुई। दिलचस्प बात यह है कि कई जानवर भी उबासी लेते हैं। शेर, बिल्ली, कुत्ते, भेड़िए, बंदर, वानर, सांप, मछली, चूहे, घोड़े, तोते, पेंगुइन, उल्लू आदि। मनुष्यों की तरह सामाजिक समूहों में रहने वाले जानवरों में किसी को उबासी लेते हुए देखकर अन्य को भी उबासी आ जाती है। इसमें चिंपैंजी और तोते शामिल हैं। शोध से यही पता चला है कि कुत्ते अपने मालिक को उबासी लेते देखकर खुद उबासी लेने लगते हैं। अर्थात उबासी एक प्रजाति से दूसरी प्रजाति में भी फैल सकती है।